بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يجتنبون كبائر الإثم الفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة وأعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى صدق الله العظيم الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وہ لوگ جو بڑے گناہوں اور بے حیائی سے بچتے ہیں اجتناب کرتے ہیں الا اللمم سوائے چھوٹی موٹی بھول چوک کے ان ربك واسع المغفرة بلا شبہ آپ کا رب بڑی مغفرت والا ہے وَأَعْلَمُ بِكُمْ اِذْ أَنْشَأَكُمْ مِنَ الْأَرْضِ وہ تجھے بہت خوب جانتا ہے جب تجھے زمین سے پیدا کیا گیا تھا وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ اور اس وقت اور موقع کو بھی وہ خوب جانتا ہے جب تم ماں کے پیٹ کے اندر جنین کی حالت میں تھے فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ لہذا اپنی پاکیزگی پاک دامنی کی حکایتیں بڑھانے کی کوشش مت کرو وَأَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى کون پاک دامن یعنی متقی ہے اس کو اللہ ہی خوب جانتا ہے یہ آیت مبارکہ پچھلی آیت کے ساتھ مل کر گزشتہ درس میں پڑھی گئی تھی اللہ کریم نے اس میں بنی آدم کو چند اہم باتوں کی ترغیب دی ہے حکم فرمایا ہے اس پر بنی آدم عمل کرے گا تو انشاءاللہ اس کی دنیا آخرت دونوں سدھر اور سنور جائیں پہلا حکم تو یہ دیا کہ بنی آدم کو انسان کو مسلمان کو چاہیے کہ کم از کم درجے میں اتنی احتیاط اور اتنی کوشش ضرور کرے کہ وہ بڑے گناہوں سے اور بےہودگی کے کاموں سے اجتناب کرے اس سے بچے البتہ بشری تقاضے کے تحت کیونکہ بنی آدم کی فطرت میں بھول چوک شامل ہے تو بھول چوک ہو جاتی ہے کوئی چھوٹا گناہ سرزد ہو جاتا ہے جس پر اصرار نہ کرے قائم نہ رہے مداومت نہ ہو تو اللہ اس کو معاف فرما دیتے ہیں اور قرآن کریم میں دیگر مقام پر اللہ فرماتا ہے کہ خشکی اور تری میں جتنے فتنے اور فساد برپا ہوتے ہیں وہ انسانوں کے اعمال کی وجہ سے برپا ہوتے ہیں اور بہت سے گناہ تو ایسے ہیں کہ اللہ ویسے ہی بلا وجہ ہی معاف کر دیتا ہے اور جن گناہوں پر دنیا میں پکڑ آتی ہے وہ اس لیے آتی ہے کہ اس کے بھی ڈبل ڈبل فائدے ہوتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ اس گناہ کی وجہ سے آدمی جب اللہ کی پکڑ میں آ جائے تو اس کو احساس ہو اور آئندہ گناہوں سے بچے اور دوسرا فائدہ کیا ہے کہ دنیا میں اللہ نے اس کی وجہ سے تھوڑی بہت آزمائش میں مبتلا کیا ہے تو آخرت کی بڑی پکڑ اور بڑی آزمائش سے محفوظ رہے تو گویا کہ مومن بندے کے لیے مسلمان بندے کے لیے ہر حال میں اللہ کی طرف سے مہربانی ہی مہربانی ہے یہاں تک کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن بندے کو جب بخار ہوتا ہے تو اس بخار کی وجہ سے دن رات اس کے کتنے ہی گناہ معاف ہو جاتے ہیں کتنے ہی درجات اس کے بلند ہو جاتے ہیں اور مومن بندے کے ہاتھ پاؤں پر کوئی کانٹا نہیں چبھتا تاکہ اس کے بدلے میں بھی اللہ اس کو نیکی عطا فرماتا ہے
और उसके गुनाहों को जाहिर फरमा देता है। तो मोमिन बंदा हर हाल में कामयाब ही कामयाब है, हर हाल में इसका अपना नफा ही नफा है। और हदीस पाक का मफहूम है कि जिना का हिस्सा बनी आदम के मुकद्दर में लिख दिया गया है, जिना के किसी न किसी हिस्से में मुब्तला होके ही रहता है। कि फरमाया आँख का गैर महरम को देखना ये आँख का जिना है, दिल में उसका ख्याल आ जाना या इरादा करना ये दिल का गुनाह है, और दिमाग में उसका तस्वुर लाना ये दिमाग का गुनाह है, और उस काम की तरफ ये मिसाल बयान फरमाई बनी आदम के समझाने के लिए, और उसकी तरफ चल कर जाना ये पाँव का गुनाह है, और नौबत खुदा न खास्ता यहाँ तक आई हाथ से छुआ तो ये हाथ का गुनाह होगा, और इसी तरह कान से सुना तो ये कान का गुनाह हुआ। जिस्म के हर अज़ू के मुतालिक गुनाह है, जिस अज़ू से मुतालिक जो गुनाह है उसका सुदूर हुआ तो वो उस गुनाह में मुब्तला हो गया। तो फरमाएं ये इन सारी चीज़ों के जिना है, और इसकी तस्दीक या तकजीब करने वाला फिर नफ्स है। फिर नफ्स मुब्तला हो गया तो फिर वो गुनाह लिख दिया जाता है। अगर नफ्स मुब्तला नहीं हो जाता, महफूज रह जाता, वहाँ से बच जाता है, तो इतने सारे जितने जिस्म के हिस्सों से गुनाह सरजद हुए, इसके नफ्स के मुब्तला न होने और बचने की वजह से अल्लाह वो सारे माफ़ कर देता है। ये एक लम्हा में शामिल है। और इसी तरह बंदा नासमझी की वजह से कोई गुनाह कबीरा कर गुजरता है, करने के बाद चूंकि ईमान का तकाजा है, सवाल किया गया अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाह क्या है, आपने फरमाया वल इस्म मा हाका फी नफ्सिका, गुनाह वो है जो तेरे दिल को खटके। गुनाह करने से पहले आदमी जज्बात और नफ्स से मगलूब होकर गुनाह में पड़ जाता है, जब गुनाह कर गुजरता है तो फिर फौरन उसको ईमान वाला बंदा जो है तो उसका ईमान और ज़मीर जाग पड़ता है, उसको ख्याल आता हो ये तो मैंने अपने मालिक की नाफरमानी की, बहुत बुरा किया। तो जब उसे ये एहसास होता है तो फिर वो फौरन तौबा ताइब हो जाता है। तो ऐसे गुनाह के बारे में भी फरमाया ये भी इल्ल लम्म में आ जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देता है। जो गुनाह माफ़ हो गया उसके नामा आमाल उससे साफ़ हो गया और दिल उससे पाक हो गया, ये उसकी करम नवाजी है। और इसी तरह नासमझी की वजह से बंदे से जो भूल चूक होती है वो कबीरा गुनाहों पर इसरार नहीं करता, कबीरा गुनाहों की तरफ नहीं जाता, तो वो भूल चूक अल्लाह उसकी माफ़ कर देता है। और सगीरा गुनाह जो है बंदे से नासमझी की वजह से जो सादिर होते हैं, सगीरा गुनाह के बारे में ये कानून है जो सगीरा गुनाह भूल चूक की वजह से हो जाए अल्लाह उसको वैसे ही माफ़ कर देता है, और सगीरा गुनाह पर आदमी कायम रहता है तो वो कबीरा बन जाता है। सगीरा गुनाह पर आदमी बार बार कायम रहता है तो फिर वो कबीरा गुनाह बन जाता है। तो सगीरा गुनाह तो बहुत सारे सरजद हो जाते हैं, अब अल्लाह की मेहरबानी और करम नवाजी कितनी है कि बंदा नमाज पढ़ता है तो एक नमाज से दूसरी नमाज के दौरान जितने सगीरा गुनाह हो जाते हैं उस नमाज की बरकत से अल्लाह माफ़ फरमा देता है। और यहाँ तक फरमाया नमाज तो अभी पढ़नी बाद में है, वुजू करता है तो जिस्म के जिस हिस्से को धोया वुजू के दौरान उस हिस्से से सादिर होने वाला गुनाह वुजू के पानी के साथ ही धोकर साफ हो जाता है। ये कितनी मेहरबानी और कितनी करम नवाजी है। और फिर करम दर करम, मेहरबानी दर मेहरबानी, घर से नमाज के लिए चल पड़ता है तो हर कदम पर एक नेकी, हर कदम पर एक गुनाह मिट जाता है, हर कदम पर एक दर्जा बुलंद हो जाता है, हर कदम पर तीन तीन फायदे, एक नेकी, एक गुनाह का ख़त्म हो जाना, एक दर्जे का बुलंद हो जाना जन्नत में। तो ये अल्लाह की तरफ से मेहरबानियाँ और करम नवाजियाँ हैं उस शख्स के लिए, अल्लज़ीना यजतनीबून कबाइर अल इस्म
जो बड़े गुनाहों से इज्तनाब करता है, कबीरा गुनाहों से बचता है, वल फवाहिशा और बेहयाई से बचता है। बेहयाई को आप खूब जानते हैं, इसकी तशरीह की ज़रूरत नहीं है। बेहयाई, बेपर्दगी और फाहिशात से बच जाता है तो उस आदमी के लिए इल्लम की तशरीह हो गई गुज़िश्ता दरस में भी और आज भी वजाहत के साथ। तो जो इस तरह भूल चूक में मुब्तला हो जाता है, अल्लाह उसको वैसे ही माफ़ फरमा देते हैं और रहमत हक बहाना मी जोयत, उसकी रहमत तो बहाने तलाश करती है, बस ज़रा सा बहाना उसको पसंद आ जाए, बहुत सारे इसके गुनाह वो माफ़ करके इसके नाम अमल को पाक कर दे। तो ये सारा इल्लम है, ये इसलिए है इन्ना रब्बका वासिउल मग़फिरा, कि तेरा परवरदिगार, तेरा रब जो है वो बड़ी खुली वसी मग़फिरत वाला है, उसकी मग़फिरत उसके गुस्से पर ग़ालिब है, उसकी मग़फिरत उसके गज़ब पर ग़ालिब है, उसका रहम उसके कहर पर ग़ालिब है। वो इतना मेहरबान और करीम ज़ात है। وَأَعْلَمُ بِكُمْ إِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ, वो तो तेरे दिल के अंदर आने वाले ख्यालात और तेरे गुनाह उससे क्या छुपेंगे, उसी ने तो खुद तुझे मिट्टी से पैदा किया, तुझे मिट्टी से ज़मीन से बनाया, मुराद बाबा आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मिट्टी से बनाया, फिर सारी मखलूकात उन्हीं की नस्ल में से होने की वजह से सब मिट्टी से बने, तो वो तो तुझे मिट्टी से बनाने के वक्त से जानता है। और वह इज़ अंतुम अजिन्नतुन फ़ी बुतूनि उम्महातिकुम, फिर तुम जब नुतफ़े के की हैसियत में माँ के पेट के अंदर थे, तो उस हालत और कैफियत को सबसे बेहतर कौन जानता है? अल्लाह जानता है। 40 दिन ये खून रहम के अंदर खून बना रहता है नुतफ़ा, फिर वो गोश्त की हालत में तब्दील हो जाता है। 40 दिन नुतफा रहता है, 40 दिन खून बनता है, फिर 40 दिन गोश्त की हालत में तब्दील हो जाता है। ये तीन चिल्ले 4 महीने, इसीलिए तबलीग वालों ने ये तरतीब रखी, अल्लाह वालों ने ये तरतीब रखवाई, अल्लाह ने दिल में डाली है कि जैसे 3 चिल्ले लगाने के बाद एक इंसान माँ के पेट के अंदर मुकम्मल हो जाता है, ऐसे ही 3 चिल्ले जो लगाता है तबलीग के साथ, तो वो गुनाहों के एतबार से किसी हद तक महफूज रहकर एक बामल मुसलमान की हैसियत से किसी हद तक वो मुकम्मल हो जाता है। इसलिए 3 चिल्ले का लगाना ज़रूरी है। तो 3 चिल्ले अल्लाह पेट में लगवा कर फिर 4 महीने जब पूरे हो जाते हैं तो वो बंदा मुकम्मल हो जाता है, और फिर उसमें अल्लाह ताला रूह डाल देते हैं और फरिश्ते को भेजते हैं, अब जाकर इसका मुकद्दर जो पहले ही से अर्श आज़म में लोहे महफूज में लिखा हुआ है, वो जाकर इसके पेट में इसके पास जाकर इसके में मुंतकिल कर दो, उसको लिख दो, फिर अल्लाह ताला वो उसमें लिखवा देते हैं ये खुश नसीब है, बद नसीब है, कैसी शक्ल वाला है, कैसी अक़ल वाला है, कितने इलम वाला है, कितने फहम व फरासत वाला है, कितनी मालो दौलत वाला है, कितनी उम्र लेके आया है, इसका मुकद्दर कैसा होगा, नेक होगा, बद होगा, आलिम होगा, जाहिल होगा, मुत्तकी होगा, गुनाहगार होगा, सारा कुछ अल्लाह फिर उसके वहाँ लिखवा देते हैं फरिश्तों को भेज कर। तो गोया कि ये एक फिर मुकम्मल इंसान बन जाता है। ये है जनीन की कैफियत। फरमाया अल्लाह तो जनीन की तेरी हैसियत और कैफियत और वहाँ के तमाम अहवाल से वाकिफ़ है, क्योंकि अल्लाह ने खुद माँ के पेट के अंदर तेरी हर चीज़ को अल्लाह ने बनाया है। फला तुज़क्की अनफुज़कुम, लिहाजा अगर तू इबादत गुजार है, तू तक़वे वाला है, तू नेक है, तुझे किसी नेकी की तौफीक दी है, तो तेरा तो इसमें कोई कमाल नहीं है, ये तो उसकी मेहरबानी है, लिहाजा तुझे उसकी तरफ ही रुजू करना चाहिए। घमंड, तकब्बुर, बड़ाई ये इंसान को ज़ेब नहीं देती। तेरी क्या हैसियत है, तेरे अंदर क्या कमाल है जो तूने ये किया, ये तो उसने करवाया, उसने तौफीक दी है, तो हर हाल में करते रहो और डरते रहो, नेकी करो, क्या कहा, नेकी कर दरिया में डाल, कि गोया कि तूने कुछ किया ही नहीं है, मगर हर हाल में उसकी तरफ रुजू कर। ये खौफ और उम्मीद, इन दोनों के दरमियान में ईमान है, ना जरी होना चाहिए, बेखौफ और जरी हो जाए, और ना अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद और मायूस होना चाहिए। अल्लाह करीम समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए।